A very good morning to all. It's my pleasure and privilege to welcome you all in the Impact Lecture Series 2022-23, which is being conducted in Bhabha Engineering Research Institute, Bhopal. Ma'am, your sound is echoing. Hello. There is echo problem in your sound. Hello. Yes. Am I audible to you all? मैम प्रॉपर साउंड नहीं आ रही है. ओके वेट फॉर अ मिनट. ओके मैम. हेलो एवरीवन, एम आई ऑडिबल टू यू? यस मैम. ओके ओके, सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस. सो लेट अस बिगिन. अ वेरी गुड मॉर्निंग टू वन एंड ऑल. इट्स माय प्लेजर एंड प्रिविलेज टू वेलकम यू ऑल in the Impact Lecture Series 2022-23, which is being conducted in Bhabha Engineering Research Institute, Bhopal. Bhabha Engineering Research Institute, Bhopal is a part of IIC, that is Institute Innovation Council of MOE. May I tell you about MOE? MOE is Ministry of Education, Innovation Council, AI. मैम फिर फाउंड गूंजने लगी. आई रिक्वेस्ट ऑल द पार्टिसिपेंट टू प्लीज म्यूट योरसेल्फ. प्लीज बी म्यूटेड सो दैट वी कैन प्रोसीड फर्दर. ओके सो लेट अस स्टार्ट. IIC's Institute Innovation Council of Ministry of Education Innovation Cell, and under the scheme of Impact Lecture Series, we are inviting external experts on innovation and startup program. This session's intend to generate awareness and skills on entrepreneurship, startup, and innovation programs among students and faculty members of IIC, Institute Innovation Council. So Barry is a part of, and Barry is a member of IIC. So our purpose of this Impact Lecture Series is to make more awareness, to develop awareness between the students and faculty. So in our first online mode, phase two, session one, which is being titled as mentoring session with successful startup founder. Okay, so today we are having a very eminent entrepreneur in between us, Mr. Ankit Yadav. He is none other than a CEO of My Earth Enterprise Bhopal. So it's our honor to have you here, sir. We welcome you in Barry, Bhabha Engineering Research Institute. Now, let us proceed with inaugural ceremony by inviting the Vice Chancellor of Bhabha University, Dr. Manoj Mittal, sir. I request you, sir, to say a few words so that we can proceed further. Very good morning to one and all. I welcome the respected delegates from the industrial field who are today giving lecture on entrepreneurship to the students for becoming future entrepreneurs. It's a great step, and it has been equally supported us by ICT and different forums also. Once again, I welcome all the delegates and congratulations, Dr. Ashok Jhala, for the webinar program. Thank you. Thank you so much, sir. Now, I would like to call upon Dr. Ashok Jhala, sir, Dean, Faculty of Engineering, to say a few words about today's Impact Lecture Series. Thank you, ma'am. Good morning to all. It is my honor to welcome Honorable Vice Chancellor
बाबा यूनिवर्सिटी डॉक्टर मनोज मित्तल, मिस्टर अंकित यादव सीईओ मा अर्थ एंटरप्राइज भोपाल, प्रिंसिपल डायरेक्टर, फैकल्टी मेंबर एंड डियर स्टूडेंट, द इम्पैक्ट लेक्चर सीरीज 2022-23 ऑर्गेनाइज थ्रू Institute Innovation Cell in support of Ministry of Education, Innovation Cell, Government of India, and AICTE. The aim of this impact lecture and session one, to develop a startup culture and build up a strong and inclusive ecosystem for innovation and entrepreneurship in our institute. I hope some of our students motivate and will create jobs and contribute to the nation through startup, creating new opportunity. I am thankful to Ministry of Education, Innovation Cell and AICT for giving us an opportunity to conduct this program. Thank you, ma'am. Thank you so much, sir. Now, I would like to call upon our today's expert, our today's successful entrepreneur, Mr. Ankit Yadav, sir, CEO, My Earth Enterprises, Bhopal. Good morning, ma'am. Sir, very good morning. Shall I start, ma'am? Yeah, sure, sir. Okay, thank you, ma'am. So, students, good morning, all of you. Sorry, हम थोड़ा सा delay थे और थोड़ा सा हमारा जो program है वो late हो गया. But it's okay. I'll continue the things. And the first of all, कि थोड़ा मेरे यहाँ इंटरनेट का इशू है एंड जिस वजह से हम डेस्कटॉप नहीं कनेक्ट कर पाए, तो आई हैव टू कंटिन्यू विद द मोबाइल. सो मुझे थोड़ा अगर मैं जितना मुझे समझ में आ पा रहा है कि सभी इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं मोस्ट ऑफ, और जो आगे आप में से कुछ लोग शायद स्टार्टअप स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे या करना चाहते हैं, तो आप सभी को बताऊं कि जो हम लोगों की जर्नी है ना, मतलब को आप काफी बड़ा कर सके, तो इट्स इज एम आई ऑडिबल आई थिंक इज एम आई ऑडिबल अशोक सर? यस सर, यू आर ऑडिबल. ओके, यस सर, यू आर ऑडिबल. ओके ओके, थैंक यू. तो इट्स लाइक कि हमको कैसे इन सारी चीजों को आगे टर्न अप करना होता है, हमको कैसे इन चीजों को स्टार्ट करना होता है, कैसे हमको इन चीजों के लिए डिसीजन बनाना होता है, और हमको कब ये समझ में आएगा कि नाउ अब हम एक सक्सेसफुल हो गए. क्योंकि आपको बहुत क्लियरली बताऊं, जैसे आप लोग कई लोग ऐसे लिखते ना कि स्ट्रगलिंग स्टूडेंट हैं या स्ट्रगलिंग ऐसे हैं या कहीं भी जहां आप एक स्ट्रगलिंग वर्ड यूज करते हैं, तो वो ना सबसे बैड वर्ड है. मतलब वो सबसे बेकार शब्द है आपको अपनी अपने आप को डिफाइन करने के लिए, अपने आप की डेफिनेशन यूज करने के लिए. एंड व्हाई इट इज बिकॉज ऑफ कि कुछ भी ऐसा नहीं रहता है कि जैसे आप लोग बोलें कि स्ट्रगल कर रहे हैं. मतलब आप फ्रॉम दैट डे, मतलब जिस दिन से आपने वो डिसीजन लिया है, वेदर आप किसी भी चीज का प्रिपरेशन कर रहे हो, वेदर आप किसी भी चीज का बिजनेस कर रहे हो, स्टार्टअप कर रहे हो या जॉब कर रहे हो, एनीथिंग, जो आप जो भी चीज आप डिसाइड करते हैं, आप उसी दिन से ना किसी चीज में एंगेज हो जाते हैं, किसी चीज को आप कर रहे होते हैं, किसी चीज में आप इनपुट लगा रहे होते हैं, किसी चीज को आपका मतलब इट्स लाइक कि आपका वो डेली रूटीन होगा. तो इट्स नॉट अ स्ट्रगल, इट्स लाइक कि आप उसको एंजॉय कर रहे हैं, इट्स लाइक कि आप उसको मजा ले रहे हैं, इट्स लाइक कि आप उसको फील कर रहे हैं, इट्स लाइक कि आप उसको एक्सपीरियंस कर रहे हैं. तो ये चीजें आपको थोड़ा सा समझनी होगी, क्योंकि जब तक आप ऐसे स्ट्रगलिंग वर्ड यूज करेंगे खुद के लिए या किसी के लिए या किसी भी रेफरेंसेज में, तब तक आपको वो चीज उतने अच्छे से कभी समझ ही नहीं आ पाएगी, आप उसको उतने अच्छे से कभी अपने अंदर ना लेके नहीं आ पाएंगे. मतलब वो भले ही काम कितना भी छोटा हो, बड़ा हो, एक्स वाई जेड हो, आप किसी भी पोजिशन पे हो, आप किसी भी चीज का स्टार्टअप स्टार्ट कर रहे हो, तो आपको उस चीज के साथ बहुत कंटिन्यूएशन में आना पड़ेगा. मतलब मोस्ट ऑफ टाइम जब आप इफ यू आर नॉट द हीरो देन नो वन एल्स, मतलब आपके इनिशियल स्टेज में तो आप ही ब्रांड एम्बेसडर होते हैं, आप ही सब कुछ प्रमोटर होते हैं, आप ही हर चीज आगे लेके आते हैं एंड आप ही उन चीजों को रन कर रहे होते हैं. तो आपको इन चीजों को ऐसे नहीं लेना है कि तो आपको इन चीजों को ऐसे नहीं लेना है कि नहीं ये चीजें बिल्कुल ऐसे हो जाएंगी कि नहीं
इनमें बहुत वैसा जा रहा है या इन चीजों को हम उस तरीके से ले रहे हैं, तो यहाँ हमको इनिशियली ना समझना पड़ेगा कि जैसे आप सबसे पहले एक आइडिया डिसाइड करते हैं, मतलब आप कोई भी एक काम शुरू करने से पहले आपको ये समझना है कि आप किस आइडिएशन के ऊपर वर्क करेंगे, और आइडिया चूज करने से पहले आपको ये समझना है कि कैसे वो एन नंबर ऑफ टर्म्स में आगे कंटिन्यूएशन में करेगा। ठीक है बेटा, कैमरा बंद कर दो या उसको थोड़ा सही पोजिशन पे कर दो। ठीक है, तो इट्स लाइक कि आपको कैसे अपने आइडिएशन को कंटिन्यू करना है, मतलब आपको उसको डिसाइड कैसे करना है, और आप जब भी कोई आइडिया अपने लिए चूज कर रहे हैं तो आपको ये समझना है कि वो आइडिया आपके लिए कितना बड़ा साइज बन सकता है, मतलब उसमें कितने ज्यादा से ज्यादा लोग इन्वॉल्व हो सकते हैं, वो कितनी ज्योग्राफिकल लोकेशन तक जा सकता है, वो पैन इंडिया जा सकता है नहीं जा सकता है, पैन वर्ल्ड जा सकता है नहीं जा सकता है। मतलब हम सिर्फ हमेशा ये सोचे ना कि नहीं नहीं हमको सिर्फ अपने मोहल्ले का हीरो बनना है या अपने मोहल्ले का स्टार्टअप बनना है या अपने क्या बोलते हैं शहर का स्टार्टअप बनना है, तो आप स्टार्टअप नहीं बन सकते। मतलब आप वो करोगे, ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, बट वो स्टार्टअप की सही डेफिनेशन में नहीं आएगा। स्टार्टअप की सही डेफिनेशन में क्या चीज आती है, जिन चीज से आप कुछ लोगों का मतलब आपका आइडिया लाइफ स्टाइल चेंज कर सको, आप उनकी लाइफ में कोई चीज बदल सको और आप उनके लिए कुछ चीजें इजी कर सको। मतलब अगर हम पेमेंट गेटवेज की बात करें, लाइक पेटीएम हो गया, गूगल पे हो गया, फोन पे हो गया, तो इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने बहुत सिंपल सी चीज की, एक आम इंसान जिसको डेली अपनी चीजें खरीदने बेचने के टाइम पर या कुछ भी लेते समय एक मोबाइल एप्लीकेशन की जरूरत थी या एक क्यूआर कोड की जरूरत थी जिसको वो स्कैन करें और पेमेंट कर दें, जिससे कि उनका काम इजी हो जाए और उनको बिना कहीं जाए हुए वो चीजें बाय कर सके, और उसमें बहुत लंबा हेडक नहीं हो कि उसको चेक दे रहे हैं वो क्लियर होगा या दूसरी चीजें होंगी या इस तरीके से नोटिफिकेशन आएगा, नहीं, विद इन अ सेकंड वो सामने वाले के अकाउंट में क्रेडिट हो जाए। और अगर आपको इससे पहले पता हो कि हमारे देश में, मतलब हमारे देश ने ना एक पूरा एरा क्रॉस किया इन द सेंस कि हम लोग जैसे आपको दुनिया में देखने को मिलेगा कि दुनिया पहले डेबिट कार्ड पे आई, क्रेडिट कार्ड पे आई, स्वैपिंग मशीन पे आई, इंटरनेट पे आई, एक डेस्कटॉप के साथ चीजें जोड़ के आए, बट हम लोगों ने ऑलमोस्ट वो पूरा एरा क्रॉस कर दिया, क्योंकि हमारे इंडिया में पैन इंडिया हर गली हर मोहल्ले तक डेबिट क्रेडिट कार्ड्स नहीं पहुंचे थे, इंटरनेट नहीं पहुंचा था, हर छोटी दुकान तक ये चीजें नहीं पहुंची थी, और उन्होंने उस चीज को क्रॉस करके हम सीधा क्यूआर कोड पे आए और यूपीआई पेमेंट्स पे आ गए, जिसमें आज हम दुनिया में नंबर वन है। हमसे ज्यादा यूपीआई पेमेंट्स पूरी दुनिया में कहीं नहीं होती है। तो दिस इज द थिंकिंग, दिस इज द आइडिया कि जिसने ये सोचा, जिसने ये बनाया, जिसने ये समझा, उसने एक बहुत सिंपल सी चीज अपने दिमाग में रखी कि मुझे लोगों की लाइफस्टाइल ऐसे चेंज करनी है। अब वो किसी भी स्टेट का हो, किसी भी रिलीजन का हो, किसी भी एक्स वाई जेड चीज का हो, और इस चीज से कोई मैटर नहीं करता है वो कहाँ है कहाँ नहीं है, सिर्फ उसको इतना मैटर करता है कि उसको कोई चीज बेचनी है, उसके एवज में उसको पेमेंट लेना है, और वो पेमेंट या सर्विस एक्स वाई जेड, मतलब जब उसको किसी भी से भी कोई पेमेंट लेना है, उसके लिए उसके पास एक क्यूआर कोड होना चाहिए, सामने वाला उसको स्कैन करके पेमेंट कर देगा और उसको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा कि आपको ये पैसे रिसीव्ड हो गए। तो दिस इज हाउ कुड अ आइडिया बिल्ड, जहां सामने वाला बहुत अलग तरीके से सोच के चीजों को डिसाइड करता है। अब आप दूसरा कोई एग्जांपल अगर मैं आपको जैसे बताऊं कि एक जीरोदा, मतलब या जीरोदा के अलावा बताऊं तो जैसे आप सबने जो सुन रखा हो, लाइक फ्लिपकार्ट हो गया या अमेजोन हो गया या आपका और दूसरे जैसे स्नैपडील और या मीशो या मिंत्रा, इनमें से आप किसी भी एक चीज को पकड़े, तो ये एक ऐसे आइडियाज हो गए जिन आइडियाज में क्या हो रहा है कि एक प्लेटफॉर्म है जहां पर बहुत सारे लोग आते हैं जो अपना अपना ब्रांड नेम से अपने मटेरियल सेल करते हैं, और इट्स लाइक अ डिजिटल मॉल और अ शॉप जहां पर एन नंबर ऑफ लोकेशंस पे सेलर्स बैठे हैं, उन लोकेशंस से वो अपना लिस्टिंग करते हैं, मार्केटिंग करते हैं, और एन नंबर ऑफ लोकेशंस पे बायर बैठे हैं। दैट डज नॉट मैटर कि सेलर कहाँ का है, दैट डज नॉट मैटर कि बायर कहाँ का है, बायर को खरीदना है, सेलर को बेचना है, बस इतना मैटर करता है। नीचे रेटिंग्स आ जाते हैं, रिव्यूज आ जाते हैं, और आप उनको चीजों को देख के अपने हिसाब से ऑर्डर कर देते हो, आपको वो चीज आपके यहाँ डिलीवर हो जाती है। आप कैश ऑन डिलीवरी पे भी कर सकते हो, आप प्रीपेड पे भी कर सकते हो, आपको नहीं पसंद आता है तो आप रिटर्न कर सकते हो। आपको कभी इस चीज से मतलब नहीं होगा कि इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का जो सेलर है वो एक्स वाई जेड है या एबीसीडी है या कोई भी है। ठीक है, आपने तो सिंपली अपना प्रोडक्ट खरीदा, आपने देखा आपको पसंद आ रहा, आपने रख लिया, नहीं पसंद आ रहा आपने रिटर्न कर दिया, आपको आपका रिफंड मिल गया। दैट्स एज सिंपल एज, मतलब इसमें किसी को बहुत ज्यादा ना तो कभी प्रॉब्लम आनी है ना कभी इशू जाना है। वैसे ही सेम ये सेलर के लिए हो गया कि उसको नहीं फर्क पड़ता है कि किस बायर के पास जा रहा है,
कहाँ जा रहा है, कब पहुंचेगा, नहीं पहुंचेगा, क्या इशू जा रहा है, उसको सिर्फ क्या है, मेरे पास ऑर्डर आया, मैंने पैक किया है, मेरे यहाँ से डिस्पैच कर दिया, वो पहुंच जाएगा मेरे पास अराउंड 20-24 डेज में, मेरे अकाउंट में वो पैसा क्रेडिट हो जाएगा जो मैंने आज डिस्पैच किया है। तो वो अपना आज जो मेहनत कर रहा होता है वो उसका फ्यूचर सिक्योर कर रहा होता है आज से 20-24 दिन बाद का। तो दिस इज द सिंपल थिंग हाउ दिस बिजनेस रन्स। अब इस आईडी ने क्या चेंज कर दिया, इसने ये चेंज कर दिया कि इंडिया के टीयर टू टीयर थ्री सिटीज में कई सारी ऐसी चीजें थी या जो बहुत या तो बहुत कॉस्टली थी या वो बहुत क्या बोलते हैं दूर अवेलेबल थी जहां तक आपको जाना पड़ता था या अवेलेबल ही नहीं होती थी। द सेम थिंग विद टीयर वन सिटीज की वो चीजें उनकी लोकेशन से दूर अवेलेबल हुआ करती थी या उनके मल्टी सिटी में, कि दिल्ली के किसी बंदे को मुंबई के किसी सेलर से पर्टिकुलर वो प्रोडक्ट लेना है जो वो डायरेक्टली नहीं मंगा सकता है, यहाँ उसको लिस्टिंग दिख रही है वो बहुत आसानी से मंगा लेगा और वो हैप्पी है। तो इन सारे केसेस में क्या हुआ, इन सारे केसेस में ये चीज क्रिएट हुई कि एक सेलर होगा एक बायर होगा और ये लोग आपस में इन चीजों को कोऑर्डिनेट कर पाएंगे और कोऑर्डिनेट करने के बाद ये बाय कर पाएंगे और वहीं लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, डिसलाइक कर सकते हैं, अगर बेकार प्रोडक्ट है तो उसको ब्लॉक भी करवा सकते हैं अगर आप बहुत सारे उसके ऊपर वो आ जाते हैं। तो दिस इज द आइडिया विच इज एक्चुअली रन एंड यूज बाय प्रोबेबली सीआरस ऑफ इंडियंस जो हर दिन इनको यूज कर रहे हैं, हर दिन बाय कर रहे हैं, मतलब मेरे जैसा इंसान जिसने शायद पिछले 3-4 साल में ऑफलाइन बहुत ही कम चीजें, मतलब रिलेटेड टू क्लोथिंग या इलेक्ट्रॉनिक्स और कुछ फ्यू मोर कैटेगरीज हमने कभी बाय की होंगी, हमको जरूरत ही नहीं, मतलब कुछ पसंद आ रहा है बैठे हैं हमने खुद ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया है, दैट्स इट, मतलब मेरा एक बहुत बड़ा टाइम बच गया बार बार मार्केट जाने का और मेरे को इतनी सारी नंबर ऑफ वैरायटीज विद प्राइस मेरे को वहीं के वहीं अवेलेबल मिल रही है, समटाइम्स मार्केट से सस्ता है, समटाइम्स हो सकता है मार्केट से महंगा हो। तो दिस इज द थिंग, तो दिस इज हाउ, मतलब अगर अब इस पूरा आपको समरी ऑफ द आइडिया बताऊं तो ऐसे करके आपको समझना होता है किसी एक आइडिया को बनाने से पहले आपको समझना होता है कि वो आइडिया आप मतलब किन का प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो और क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, किस यूनिकनेस के साथ सॉल्व कर रहे हो और आपके आइडिया से लोगों की जिंदगी में क्या चेंजेस आ रहे हैं। ठीक है, ऐसा नहीं कि आपने बस सोच लिया और सब। देखिए एक और चीज बताता हूँ, मतलब आप दो चीजों के मिथ में कभी नहीं रहे, पहला कि आपने जो आइडिया सोचा है वो दुनिया में सबसे यूनिक है और किसी ने नहीं सोच रखा। ठीक है, आप तुरंत जैसे आपको कोई आइडिया आए ना आप उसको गूगल पे सर्च करके देख लीजिएगा, आपको दुनिया के किसी ना किसी कोने में कहीं कोई बैठा हुआ इंसान या हो सकता है इंडिया में ही सेम आइडिया सोच के आपसे बहुत साल पहले से वो काम कर रहा हूँ। ठीक है, तो आपका पहला मिथ यहाँ ब्रेक हो जाएगा कि नहीं सिर्फ मैंने सोचा है, मेरा यूनिक है, मेरे अलावा दुनिया में कोई नहीं सोच सकता। अगर ऐसा हो जाए तो इसके दो ही कारण हो सकते हैं, या तो आप बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो या सेकेंड चीज कि आपने कुछ बहुत ही गधे टाइप का आइडिया सोच लिया है जो नहीं चलने वाला है या जो बहुत छोटे टिकट साइज का आइडिया है जिसमें आपको बहुत ज्यादा रेवेन्यूज नहीं मिलने वाले हैं, बहुत ज्यादा कन्वर्जन नहीं मिलने वाला है। या दूसरा जो रीजन हो सकता है इसका वो ये कि आप क्या बोलते हैं जो चीजें कन्वर्ट करने वाले हैं वो बहुत लॉन्ग सस्टेनेबल नहीं जाएगा या उसमें बहुत ज्यादा क्राउड आप जनरेट नहीं कर पाएंगे, बहुत सारा फंड्स आप जनरेट नहीं कर पाएंगे, इस वजह से किसी दूसरे ने उसको ड्रॉप आउट कर रखा है। तो आपको इन दो में से कोई एक चीजों को समझना होगा, जब आप इनको देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या कर रहे हैं। ठीक है, तो अब आपने मान लीजिए आइडिया जनरेट कर लिया, आइडिया जनरेट करने के बाद आपके कुछ बेसिक जो टूल्स हैं जो लगभग हर बिजनेस स्टार्ट करने से पहले आपको लगने वाले हैं, सभी को लगते हैं, इट्स लाइक रजिस्ट्रेशन होते हैं किन्हीं चीजों के। अगर आपको स्टार्टअप इंडिया के साथ कनेक्ट होना है तो आपको या तो प्राइवेट लिमिटेड फॉर्म या LLP या क्या बोलते हैं पार्टनरशिप फॉर्म, पार्टनरशिप प्राइवेट लिमिटेड LLP, इन तीन ही तरीकों से आप स्टार्टअप इंडिया में आ सकते हो। रेदर आप एंटरप्राइज से जो आप रहेंगे वो MSME रहेंगे, आप DIC के अंडर में रहेंगे अगर आप वैसा कुछ प्रोडक्ट और सर्विस का काम कर रहे हैं। हम लोग 2017 से एंटरप्राइज थे, 2020 से हम लोग प्राइवेट लिमिटेड हो गए, तो नाउ आई हैव 3 companies, 2 is my enterprise, 1 is my private limited, तो जहाँ जिसमें हम लोग बनावटी नाम का स्टार्टअप और वेबसाइट रन करते हैं, तो दैट इज माई मायर्थ गारमेंट्स प्राइवेट लिमिटेड। तो ऐसे करके हम लोग जो है वो स्टार्टअप के अंडर आ जाते हैं। ठीक है, अब इन सब में बहुत सारी स्कीम्स होती है, कई लोगों को लगता है यार फंड्स इज द बिगेस्ट इशू, तो आपको सबसे पहले बता दूं पैसा आज के टाइम पे कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, आपको पैसा लेना आना चाहिए। मैं लगभग जब जहां भी जाता हूं ना मेरे से लोग एक ही सवाल करते हैं कि सर पैसा नहीं कहां से लाएंगे, कौन इन्वेस्टमेंट करेगा, कैसे हम चीजों को करेंगे, तो मैं उनको हमेशा एक ही चीज कहता हूँ, पैसा ना बहुत आसान है, मतलब इतना कुछ टफ नहीं जाता है। आपको आज भी अगर पैसा लेना होता है ना, मान लो आपकी फैमिली से लेना होता है या फ्रेंड से लेना होता है, तो आपको
कुछ झूठ बोलना पड़ता है, कुछ सच बोलना पड़ता है, कुछ नफा नुकसान करना पड़ता है, प्लस माइनस समझाना पड़ता है, वैसे ही आपको आगे भी लेना पड़ेगा और लाइफ टाइम लेना पड़ेगा। चाहे आप बैंक से लें, इन्वेस्टर से लें, अपने फैमिली फ्रेंड से लें, इनिशियल स्टेज में तो फैमिली फ्रेंड से ही लें, वो ज्यादा बेटर होता है। और आइडिया को ना पहले दिन से ऐसे करोड़ों रुपए का नहीं बनाना अपन को कभी भी, कि अरे इसमें 2 करोड़ रुपए लगेंगे, इसमें 5 करोड़ रुपए लगेंगे। उसका ना MVP मॉडल होता है, मतलब आपका एक बड़ा प्रोजेक्ट है, आप उस बड़े प्रोजेक्ट को क्या करने की कोशिश कर रहे हो कि यार इसमें ना इतने 1000 लाख लोग कवर होंगे, ये आएंगे, ये आपसे बाय करेंगे या आपकी सर्विस लेंगे या XYZ। तो आपको उसके लिए करना है कि इसका पहले छोटा मॉडल बना लूं जिसमें 50,000 लाख 5 लाख से ये ट्रायल हो जाए, ट्रायल होके इतना चेक हो जाए कि कितना कन्वर्जन हो रहा है, कितने लोग आ रहे हैं, कितने लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं, कितने लोग इसको सब्सक्राइब कर रहे हैं, या कितने लोग क्या बोलते हैं आपको कन्वर्जन देके जा रहे हैं, क्या टिकट साइज आ रहा है। टिकट साइज का मतलब होता है एक इंसान आपको कितना अमाउंट देके जाता है। मान लीजिए आप 5 टाइप की सर्विस देते हैं कि कोई भी 5 टाइप की सर्विसेज आप अपने प्लेटफॉर्म से लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं, या फ्रीलांसर हैं या XYZ के थ्रू, ठीक है, इट्स अप टू यू, बट वो 5 सर्विसेज है। एक सर्विस है 1000 रुपए की, एक सर्विस है 5000 रुपए की, बाकी ऐसे अलग अलग स्पैन में आप ले लीजिए। तो आप इसका ना एवरेज टिकट साइज, अब आप जब देखेंगे ना कि आपके पास मान लीजिए ये 5 सर्विस लेने वाले 10 कस्टमर आए, मगर 10 कस्टमर ने आपकी 2000 वाली सर, 10 कस्टमर में से 5 ने 2000 की लिया, बाकी किसी ने 1000 की ले लिया, किसी बाकी ने 2000 4000 5000 ऐसे अलग अलग करके ले लिया। तो अब आपको जब टिकट साइज निकालना पड़ेगा ना, तो आपको टोटल आया हुआ नंबर कि मेरे पास मान लीजिए 1 लाख रुपए हैं, डिवाइड बाय, आपने देखा कि मेरे पास 10 कस्टमर से आए तो डिवाइड बाय टाइम किया, तो आपका ना 10,000 रुपए टिकट साइज आएगा। तो ऐसे ओवरऑल आपका टिकट साइज कैलकुलेट हो जाता है, ऐसे ओवरऑल आपका टिकट साइज निकल के बाहर आता है कि आपको कितने टिकट साइज का कस्टमर है जो आपको एक बार में पे करके जाता हो या एवरेजली आपको पे करता है। तो दिस इज हाउ योर MVP मॉडल चेक्ड, मतलब आपका वो मॉडल जो बहुत छोटे स्तर पर आपने बना लिया, बहुत छोटे स्तर पर चेक कर लिया, अब आप कॉन्फिडेंट है कि मैं इसको बड़ा करने ले जाऊंगा, मैं बड़े तरीके से काम करूंगा, तो उसको मैं कैसे कर सकता हूँ, ठीक है। हाँ, जब आपने ये चीज कर ली कि मान लीजिए आपने MVP मॉडल चेक कर लिया, आपने फंड्स अरेंज कर लिया, ये अपने कंपनी रजिस्टर्ड कर लिया, GST ले लिया और अदर थिंग्स कर लिए, तो अब आपको काय के लिए सबसे पहले जाना चाहिए, तो सबसे पहले आपको जाना चाहिए आपकी टीम हायरिंग पे। मतलब आप हमेशा ये चीज का ध्यान रखें, आप कभी इस प्रॉब्लम में ना फंसे कि हर काम आप खुद करेंगे। जब तक आप इस चीज में पड़ेंगे आपका वेंचर कभी बड़ा नहीं हो सकता। आपको हमेशा ये चीज समझनी होगी कि आपको अपने काम दूसरों से कैसे कराने हैं, वो आपका स्मार्टनेस होता है। बहुत सारे लोगों को इसमें प्रॉब्लम आती है कि हमारा काम वो नहीं करके देंगे, वो ऐसा करके देंगे, वो नहीं बिगाड़ देते हैं, वो नहीं कर पाते हैं और एन नंबर ऑफ थिंग्स। मगर आपको ये चीज जब तक दूसरों से करवानी नहीं आएगी, जब तक आपको नीचे लोग टीम हैंडल करना नहीं आएगा, जब तक आपको दूसरों से कन्वर्जन निकालना नहीं आएगा, जब तक आपको दूसरों से बिजनेस रन करवाना नहीं आएगा, तब तक आप कभी भी इस चीज को नहीं कर पाएंगे कि आपको कैसे एक प्रॉफिटेबल मॉडल बनना है, कैसे आपको बड़ा मॉडल बनना है, कैसे आपको एन नंबर ऑफ कस्टमर्स को हैंडल करने के लिए एन नंबर ऑफ हेड्स क्रिएट करना है। हेड्स क्रिएट करना मतलब आपकी जगह पे आपके नाम के दूसरे राक्षस या दूसरे आपके क्या बोलते हैं रावण जैसे जो 10 सर होते थे ना, वैसे आपके 10 सर हो जाएंगे कि आप सो रहे हो, आप अपना काम कर रहे हो या आप दूसरी मीटिंग्स में एंगेज हो, बट आपका कस्टमर आया है, उनको हैंडल करने के लिए दूसरे लोग इन्वॉल्व हैं, या आपका कैटलॉग इन्वॉल्व है, या आपने जो डिजिटल अपना प्रेजेंस बना रखा है वो इन्वॉल्व है, तो वो कंटिन्यूएशन में आपके लिए कस्टमर्स कन्वर्ट करने में लगा हुआ है, वो आपको रेवेन्यूज जनरेट करवा के दे रहा है। आप सो रहे होंगे उस टाइम भी आपके अकाउंट में या तो पैसे आ रहे होंगे या आपके पास ऑर्डर्स आ रहे होंगे। जब आप सो के उठेंगे तो आपको दिखेगा यार इतने ऑर्डर्स मेरे पास आज के पेंडिंग है। तो दिस इज हाउ द डिजिटल वर्ल्ड वर्क, ठीक है। अब मान लीजिए आपने ये भी कर लिया है, अब आपको समझना है कि आपने टीम क्रिएट कर ली है, बट आपको क्या पहले दिन ही पैन इंडिया चले जाओगे, तो शायद ऐसा नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इसमें एन नंबर ऑफ मनी लगता है, मतलब आपको हर शेयर कवर कन्वर्ट करने में, आप कितने भी छोटे स्केल से करना चाहेंगे ना, तो आपको 10 से 20 लाख रुपए का मार्केटिंग लगेगा, टीम लगेगा, टूल्स लगेगा और दूसरी दूसरी चीजें लगेंगी। तो अगर वो एरिया जैसे भोपाल जैसी पॉपुलेशन का है कि 20 लाख लोग हैं, 25 लाख लोग हैं, इतना बड़ा पॉपुलेशन का अगर वो सिटी है, तो आपको ये समझने की कोशिश करनी पड़ेगी कि आपको उतने लोगों तक अपना एडवर्टाइजमेंट ले जाना है, अपना मार्केटिंग ले जाना है, आपको माउथ टू माउथ कन्वर्जन कराना है, आपको दूसरों से रेफरेंसेज लेने हैं। तो ये सब करने के लिए आपको जो करना पड़ेगा वो क्या करना पड़ेगा, आपको उसके अंदर मनी फ्लो करना पड़ेगा, आपको मार्केटिंग लगाना पड़ेगा, आपको अपने एडवर्टाइजमेंट रन आउट करने पड़ेंगे, आपको अपने नीचे सेल्स टीम खड़ी करनी पड़ेगी, आपको अपने मार्केटिंग वाले मार्केट में ड्रॉप आउट करने पड़ेंगे। तो ये सारी चीजों में आपका पैसा किल होगा, और वो पैसा किल क्या डे वन से आपके अर्न करने लग जाओगे, मतलब
इस खासकर यहाँ एक चीज आप समझ लीजिएगा, ऐसा बहुत ही कम होता है। बहुत कम क्यों होता है? क्योंकि आपकी बैकएंड पे बहुत टीम होती है, आपका सॉफ्टवेयर पे बहुत सारी टीम होती है, आपकी दूसरी चीजों में बहुत सारी टीम होती है, जो आपको डे वन से, मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि वो आपको वो करके दे दे। मतलब आपने मान लीजिए 100 रुपए लगाए हैं और आपको पहले दिन से ही 200 रुपए का सेल आने लग जाए, 100 रुपए आपका प्रॉफिट हो गया और 100 रुपए आपका इन्वेस्टमेंट था, तो ये नहीं होता। यहाँ स्टार्टअप्स में आपके साथ जो होगा वो यही होगा कि आपने 100 रुपए लगाए हैं, आपको 10 रुपए 20 रुपए आने शुरू हुए हैं या आपको 200 रुपए आने भी शुरू हुए हैं, तो आपको डेली का एक्सपेंसिव जो है वो 100 more rupees आपका चल रहा है। तो इट्स लाइक कि आपका इन्वेस्टमेंट उसके साथ रोल आउट हो रहा है और आपका कैश बर्न चल रहा है। मोस्ट ऑफ टाइम ये आपको फील करने को मिलेगा इन द स्टार्टअप्स, बिकॉज नाउ इट इज टेक्नोलॉजी बहुत महंगी है, आपका फील्ड वर्क बहुत महंगा है और इसके कन्वर्जन में आपको जैसे मार्केटिंग और ये सारी चीजें भी आप लगाते हैं, तो इट्स नॉट अ चीपेस्ट थिंग, इट्स अ कॉस्टलियर थिंग। आपको पेपर क्लिक देना होता है, पेपर व्यू देना होता है कि आप एक व्यू या एक क्लिक के आपको उसमें पेमेंट करवानी होती है। ठीक है, अब इसके अलावा अगर हम मैं आपको बताऊं कि आपने ये सारी चीजें कर ली, तो नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा? आपका जो नेक्स्ट स्टेप आएगा वो कि आपका एक नया जो मॉडल है या एक जो आपका मॉडल है वो सक्सेसफुली रन कर रहा है या नहीं कर रहा है, या आपका जो कस्टमर है वो आपके पास लाइफ टाइम कितने टिकट साइज तक स्टॉप कर रहा है या आपसे कंटिन्यूएशन में ले रहा है नहीं ले रहा है। मतलब जैसे आपने कई बार सुना होगा, कई सारे स्टार्टअप्स कहते हैं कि हमारे मान लीजिए 1 lakh downloads है, मगर 1 lakh downloads में से एक्टिव यूजर कितने हैं जी? बोले वो मात्र 25,000 है, और 25,000 में से भी अब रेगुलर यूजर्स कितने हैं? तो वो जी मात्र 10,000 है या 7,000 है। तो दिस इज द थिंग कि आपके जो एक्टिव यूजर्स है वो कितने हैं, मतलब आपके डाउनलोड्स बहुत सारे हो गए या आपकी वेबसाइट पे विजिटर्स तो बहुत सारे हैं, बट वो आपसे बाय नहीं कर रहे हैं, या बाय कर रहे हैं तो उन्होंने एक बार किया था साल में, अब वो दोबारा एक्टिव नहीं हुए हैं। आप उनको कंटिन्यूएशन में अपना मेल शूट कर रहे हो, मैसेज शूट कर रहे हो, मार्केटिंग शूट कर रहे हो, दूसरी चीजें शूट करने में लगे हुए, बट आपको वहां से कन्वर्जन नहीं आ रहा है, और कन्वर्जन आ भी रहा है तो बहुत रेयर मिनिमम आ रहा है, बेयर मिनिमम आ रहा है। तो वो चीजें आपको समझने की जरूरत है कि इतने कम में आप कैसे सस्टेन करोगे, आप कैसे चीजों को रन करोगे, क्योंकि एट द एंड आपका कॉस्ट काफी बड़ा है और आपको वो कॉस्ट रन करने के लिए काफी सारी चीजें लगती हैं। ठीक है, तो जब आप इन सारी चीजों से निकल गए तो फिर अब आपको कुछ और इश्यूज आएंगे। वो कुछ और इश्यूज क्या होंगे आपके केस में? वो इश्यूज ये होंगे कि आपको अब फंड्स रेस करने पड़ेंगे। तो अब आपको फंड्स रेस करने के लिए VCs के पास जाना पड़ेगा, एंजल इन्वेस्टर्स के पास जाना पड़ेगा। अगर कुछ चीजों में अगर आपका ऐसा है जहां पर गवर्नमेंट ने कुछ आइडियाज को प्रमोट किया हुआ, मान लीजिए अभी आपका एग्रो का बिजनेस है या आपका ड्रोन बिजनेस है या आपका रेलवे से रिलेटेड कोई बिजनेस है जहां पर आप रेलवे को उनकी टेक्नोलॉजी में हेल्प कर रहे हो या ONDC को कर रहे हो या दूसरे अलग अलग उनको कर रहे हो, तो सब अपने अपने ग्रांट्स निकालते हैं। कोई 5 lakh 10 lakh 20 lakh 1 crore अलग अलग टाइप का ग्रांट्स होते हैं। जैसे अभी बॉश ने मोबिलिटी में निकाला हुआ है, मैकेनिज्म में निकाला है, AI में निकाला है, तो अलग अलग चीजें, ये जो ग्रांट्स होते हैं ये समय समय पे स्टार्टअप इंडिया की वेबसाइट पे और दूसरे हैकाथॉन्स में ये अपडेटेड होते रहते हैं। आपको इनमें पार्टिसिपेट करना होता है, आपकी टीम को इसमें पार्टिसिपेट करना होता है कि आपका आइडिया कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जो सॉल्व कर रहा है। मान लीजिए मैं मानता हूं कि आप एग्रो इंडस्ट्री से होंगे, मान लीजिए आप एग्रो इंडस्ट्री से होंगे, तो एग्रो इंडस्ट्री में आपको क्या क्या चीजों की जरूरत होगी कि आप कैसे ड्रोन को यूज करके अपने खेतों में फसल इजीली दे सकते हैं या दूसरी चीजें आप कर सकते हैं। ठीक है, मतलब फसल इजीली दे सकते हैं, बोलो बीज इजीली दे सकते हैं या मेडिसिन आप इजीली उसमें छिड़क सकते हैं, या आपको क्या बोलते हैं, अभी आपने देखा होगा गांव में बहुत ज्यादा मैपिंग चल रही है ड्रोन्स के थ्रू, तो सभी जो तहसील लेवल के कार्यालय हैं और जो हैं उन्होंने एक प्राइवेट एजेंसीज हायर की हुई है जो उनके लिए गांव-गांव तहसील तहसील मैपिंग करके दे रहा है, हर खेत का हर घर का मैपिंग करके दे रहा है। तो ये चीजें आप कैसे कर सकते हैं, या आप आगे चल के ड्रोन लॉजिस्टिक बहुत इजी होगा जिसमें लोग गांव से शहर, जिले से गांव और अलग अलग तरीके के छोटे छोटे प्रोडक्ट्स को 5 kg 10 kg तक के लोड्स को वो लोग ड्रोन के थ्रू डिलीवर कर रहे होंगे, या दूसरी ऐसी कई सारी चीजें जो एग्रो इंडस्ट्री को लाइक कि आपको ये बीज कहाँ से मिलेगा, कौन सी मेडिसिन कब देनी है, बाकी चीजों का आपको टेक्निक सिखाने के लिए या आपके खेतों तक दूसरे ऐसे लोगों को पहुंचाने के लिए जो आपको सही जानकारी दे सके, सही चीजें समझा सके, या आपको टाइम पे ये बता सके कि अब आपको पानी कब देना है या आपको खेत कब जोतना है या इसमें कितना वो लगने वाला है या खेत का टेम्परेचर क्या है, फसल की हालत क्या है। इन सभी चीजों को स्मार्टनेस की तरह मोबाइल से कनेक्ट करके मल्टी यूजर तक पहुंचाने वाले इंसान को एग्रो स्टार्टअप कहते हैं, या ऐसे कई लोग जो ऑनलाइन सब्जी बेचते हैं, किसान से खरीदते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं, अनाज खरीदते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं या व्यापारियों तक पहुंचाते हैं या बड़े उसमें कन्वर्जन करते हैं, गाँव के गाँव का वो
अनाज खरीदना शुरू करते हैं या क्या बोलते हैं किसानों के साथ टाई अप करके वो ऐसा कर लेते हैं कि भैया बीज भी हम देंगे आपको, क्या बोलते हैं, दवाई भी हम देंगे, सब कुछ हम देंगे, आपको ये उगाना है इस टाइम उगाना है इसका, ये समय समय पर खेतों पे आपको उनने कैमरा लगा दिया या मोबाइल से आपका फोटो लेते जा रहे हैं, तो आप लोगों को ये अपडेट होता जा रहा है कि भैया हमारे उसमें क्या चल रहा है, तो इनको कहेंगे एग्रो स्टार्टअप। और ऐसे बहुत सारी कैटेगरीज हैं, अगर आप इनमें से किसी कैटेगरीज में आते हैं तो आपको गवर्नमेंट ने एन नंबर ऑफ ग्रांट्स अवेलेबल करा रखे हैं, जिन ग्रांट्स से आपको इनिशियल स्टेज में भी, आपका सिर्फ आइडिया है ना, आपने कोई कंपनी रजिस्टर्ड नहीं किया, कोई दूसरी चीजें नहीं की हैं, तो ऐसे निधि EIR होता है, निधि प्रयास होता है, ये बहुत सारे हैं जिसमें आपको 2 लाख, 5 लाख, 8 लाख, 10 लाख, या जैसे निधि EIR में तो आपको निधि प्रयास में आपको 1 साल तक 30,000 रुपए महीना मिलता है, तो 30,000 पर मंथ आपको दिया जा रहा है सिर्फ इसके लिए कि आप लोग चीजों को समझिए करिए और इन चीजों को वो करिए, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे एन नंबर ऑफ थिंग्स होते हैं जो आपको ये समझा पाएंगे, आपको बता पाएंगे कि आपको कैसे अपने आइडिएशन को आगे कंटिन्यू करना है, ठीक है। और इनको अब आपको अगर वैसे देखना है कि एक स्टार्टअप सक्सेस कैसे होता है या इसे सक्सेसफुल बनाने के लिए कौन कौन से प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट इसमें कैलकुलेट किए जाते हैं, तो सबसे पहला ये होता है यूजर, मतलब आप कितना, आपका यूजर हैप्पी है, कितने सारे यूजर्स आपके पास हैं, और आपका यूजर बार बार आपके पास साल में कितने बार आता है, या महीने में आता है, या हफ्ते में आता है, या दिन में आता है, ये सारी चीजों का कैलकुलेशन जब आप अपने पास रखते हैं तो रेवेन्यूज ऑटोमेटिक जनरेट होता है, चीजें अपने आप जनरेट होने लग जाती हैं। बट आपका यूजर का जो एक्सपीरियंस है वो अच्छा होना चाहिए, आपका जो यूजर का बिहेवियर है, या ये बोलूं कि यूजर के साथ आपकी टीम का, आपका, आपके प्रोडक्ट का, आपका सर्विस का बिहेवियर है वो बहुत अच्छा होना चाहिए, आपको उसको फील गुड कराना चाहिए, आपको उसके एक्सपीरियंस को बहुत अच्छा बनाना चाहिए। जब आप इन चीजों को कर रहे होते हो तब आपको एग्जैक्टली समझ में आता है कि आप अपना प्रॉब्लम कितनी आसानी से लोगों तक लेके गए और उनकी लाइफ में वो चेंजेस आपने चेंज किए, एक प्रोडक्ट क्रिएट किया, उस प्रोडक्ट को क्रिएट करने के बाद लोगों का उसमें इंटरेस्ट बनाया। मैं आपको बताऊं, जब हम लोग इनिशियल स्टेज में शुरू हुए थे तो हम लोगों को बहुत प्रॉब्लम जाती थी, मतलब हमारे उसमें बहुत सारा टीम वर्क लगता था, हमारे उसमें ऑर्गेनाइज सेक्टर के अनऑर्गेनाइज सेक्टर के, अनऑर्गेनाइज सेक्टर बोलूं तो ऐसे जैसे हम लोग क्लोदिंग इंडस्ट्री के हैं, तो क्लोदिंग इंडस्ट्री के वो टेलर्स, मास्टर्स, कटर्स, हेल्पर्स और दूसरे ऐसे लेबर जो बहुत ज्यादा एजुकेटेड नहीं होते हैं, जो बहुत ज्यादा ये बोलूं कि स्किल्ड नहीं होते हैं, उन्होंने बचपन से ये काम सीखा हुआ है और बहुत रॉ वे में वो ये काम कर रहे हैं, तो उनको वो लोग कर रहे होते हैं, ठीक है। और हमको उनके साथ बहुत सारा प्रॉब्लम जाता था, मतलब उनको हायरिंग करने में, उनको ढूंढ के लाने में, तो इनको समझाने में कि आप जो जैसे नॉर्मल करते थे वो ठीक है, बट हमको यहाँ पर थोड़ा सा आपको एंड्रॉयड फोन का आदत डलवाना है, आपको ये सारी चीजें एंड्रॉयड फोन के साथ कनेक्ट करके चलानी है, आपको इस पे स्कैन पास प्रोसेस के साथ चीजों को करना है, तो ये सारी चीजों में जब हम उनको समझाने में कई बार कामयाब होते थे, कई बार नहीं होते थे, कई बार प्रोडक्ट्स बिगड़ जाते थे, चीजें दिक्कत जाती थी, उनकी आदत थी लोगों का मेजरमेंट फिजिकली सामने ऐसे खड़े होकर लेने का, हमारे पास जो रूल चलता है दैट इज लाइक कि वो आपको सामने से मेजरमेंट भेजेंगे, आप उनको खुद से नहीं लेना है, तो आपको लूजिंग कितना लेना है, प्लस माइनस कितना करना है, समटाइम्स वो किसी को चीज को कुछ और समझ लेते थे, या सामने वाला गलत भेज देता था, या हम उन लोगों का जब फिटेड क्लोथ अपने पास लाते थे तो उसके मेजरमेंट में कुछ ना कुछ प्लस माइनस का इश्यू जाता था, तो ऐसे करके बहुत सारी प्रॉब्लम जाती थी। वैसे ही सेम ऑर्गेनाइज सेक्टर के साथ जाती थी कि भोपाल में बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी, या ये बोलूं टेक्नोलॉजी डेवलपर उतने अच्छे अभी अवेलेबल नहीं है, तो हमको इनके साथ बहुत इश्यूज जाते थे, हम उनको कोई नई चीज बताते थे, वो कहते थे सर ये तो नहीं हो सकता है, या इसमें इतना टाइम लगेगा, जो काम बैंगलोर, दिल्ली और मुंबई के लोगों के लिए शायद 2 दिन या 2 घंटे का है, वो हमारे यहाँ लोगों को 2-2 महीने, 3-3 महीने, 6-6 महीने निकल जाते हैं, वो चीज उनसे सॉल्व नहीं हो पाती कई बार दूसरी, और इसमें किसी की गलती नहीं है, इट्स लाइक कि हमारे यहाँ ना उतना अभी चीजों को उतना फ्रेंडली नहीं बनाया गया, उतना आपको ये बोलूं कि चीजों को सीखने की ललक अभी बच्चों में भी नहीं है, जो नई जनरेशन आ रही है उनको लगता है ठीक है हो जाएगा, ये 2 मिनट्स रील वाली लाइफ है और हम बहुत आसानी से ऐसा कर लेंगे वैसा कर लेंगे, तो ऐसा नहीं होता है। मतलब आप जिनको भी आप देख रहे हैं, जिन लोगों से भी आप सीख रहे हैं, या जिन लोगों को आप कंटिन्यूशन आप फॉलो करते हैं, वो सारे लोग पीछे बैकएंड पे बहुत मेहनत कर रहे होते हैं, उनका प्लानिंग, उनका टीम, उनकी चीजें सब कुछ लगी हुई हैं, उनने हर चीज अपना हर दिन स्किल्स अपग्रेड करने में लगे हुए हैं, दे आर फ्री बट दे आर नॉट एवरी टाइम फ्री, मतलब वो अपने आप को फ्री बोलने के लिए अलग से टाइम निकालते हैं, बट एंड वो कंटिन्यूशन में सीख रहे होते हैं, तो दैट इज द थिंग कि हम लोग लाइफ को हम लोग कैसे देखते हैं, वो लोग कैसे देख रहे हैं, कैसे हम लोग चीजों को लेके चल रहे हैं, वो लोग कैसे देख रहे हैं। आप कई सारे लोग ऐसे सोचते होंगे कि यार महीने में 50,000, 1 लाख रुपए, 2 लाख रुपए कमा लिया बहुत है,
ठीक है, कई लोग ऐसे हैं जो दिन का 1 लाख रुपए कमाते हैं और उनको उसके बाद लगता है यार कुछ नहीं कमा पा रहे हैं, या घंटे का 1 लाख रुपए कमा रहे हैं तो उनको लगता है कि अरे यार कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है, और हमको अभी ये करना है ऐसा करना है और वो कंटिन्यूशन, ठीक है। तो इट डिपेंड्स कि हम किस सराउंडिंग में हैं, हम किस सराउंडिंग के साथ जी रहे हैं, हम कैसा सोच रहे हैं, ठीक है। और कई बार ऐसा होता है कि आप अपनी सराउंडिंग से बाहर निकल के सोचते हो, अपनी सराउंडिंग से ऊपर उठ के सोचते हो और वहां आप चीजों को कन्वर्ट करने की कोशिश करते हो। मतलब आप बहुत क्लियर समझना, गरीब बनना तो हमको सबने सिखाया है, ठीक है। हमारा देश बहुत सालों तक गुलाम रहा, दूसरों के अंडर में रहा, तो हमको कुछ चीजें बहुत आसानी से सिखा दी गई कि जितना है उतने में सोचो, बड़े सपने मत देखो, या तीसरी चीज की हमारा कुछ ऐसे नहीं हो सकता, एक रात में कुछ नहीं बदल सकता। ठीक है, मैं मानता हूँ एक रात में नहीं बदलेगा, बट बहुत सारी रातें मिलके बहुत कुछ बदल देती हैं, बहुत सारे दिन मिलके बहुत कुछ बदल देते हैं, बट उसमें आपको कंटिन्यूशन जील के साथ लगा रहना पड़ता है। मतलब आपके जो स्टार्टअप चलाने में ना कुछ चीजें ऐसी प्रॉब्लम आएंगी कि आप अपने उसमें हर जगह ना राइट का टेक नहीं लगा सकते हो, या हर जगह गुड या अच्छे नंबर पर नहीं ले सकते हो। मतलब आपके दोस्त हो सकते हैं आपसे खफा हो कि यार आप मिलते नहीं हो, टाइम नहीं देते हो, पेरेंट्स हो सकते हैं कि आपसे बोले कि यार तुम जल्दी चले जाते हो, लेट आते हो, तुम घर में टाइम नहीं दे रहे हो, चीजें नहीं कर रहे हो, बहुत सारे दूसरे लोग आपको बोल सकते हैं, इवन आपकी टीम, आपके एम्प्लॉयज आपको कई बार बोल सकते हैं कि सर कभी काम के अलावा भी कोई चीजें हो जाए तो वो चीज आपको नहीं दिखती है। तो आप हर जगह नहीं अपने आपको सारे मतलब ऐसे सेटिस्फैक्ट्री मार्क्स दे सकते हो, आपको कुछ ना कुछ तो आपसे छूटेगा, और आप कितनी भी कोशिश करना आपसे कुछ चीजों में आपको नेगेटिव मार्किंग मिलेगी, कुछ चीजों में आपको पॉजिटिव मार्किंग मिलेगी। द सेम थिंग विद द कस्टमर्स, जब आप एन नंबर ऑफ कस्टमर यूजर्स को हैंडल कर रहे होगे ना, मैं 10, 20, 50, 100 की बात नहीं कर रहा हूँ, जब आप हजारों लाखों यूजर्स को हैंडल कर रहे होगे तब भी आपको बहुत सारा एक तरीके से गाली पड़ रही होगी, कई लोग आपको बोल रहे होंगे नए ऐसा प्लेटफॉर्म है, ये हो गया है, फ्रॉड हो गया है, फलाना कर दिया है, ढिकाना कर दिया है, क्योंकि वहां बहुत सारी चीजें आपके हाथ में नहीं होगी, बहुत सारी चीजें टेक्नोलॉजी के हाथ में होती हैं। तो जैसे पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती हैं, तो आप सबको नहीं ठीक कर सकते हो, कुछ ना कुछ आपसे वहां भी छूटता जाएगा, बट आप इस झील के साथ लगे होंगे कि एट द एंड जब ये फाइनल प्रोडक्ट होगा, या ये बोलूं कि इतने महीने बाद या इतने अगले इतने स्टेप के बाद ये प्रॉब्लम तो दोबारा कभी नहीं आएगी। कोई नई प्रॉब्लम आई तो ठीक है, हम उसको हैंडल करेंगे, हम उसको फिर से जीरो से सॉल्व करेंगे, बट द सेम प्रॉब्लम जो आज मेरे यूजर को आ रही है, आज जिसकी वजह से वो परेशान हुआ है, वो प्रॉब्लम अगले 3 महीने के बाद कभी नहीं आएगी, या अगले 2 महीने के बाद कभी नहीं आएगी, या 1 साल के बाद कभी नहीं आएगी। तो आप उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में लगे होगे, आप उन चीजों को सॉल्व करने में लगे होगे, आप लोगों की लाइफ को वैसे चेंज करने में लगे होंगे, और इनमें आपको अपने साथ बहुत सारी चीजें चेंज करनी पड़ जाएंगी, आपको इनमें अपने साथ बहुत सारी चीजें बदलनी पड़ जाएंगी, अपना सोचने का जो तरीका है, वे है, मेंटेलिटी है, चीजों को देखने का तरीका बदलना होगा। बहुत सारे लोगों को जैसे अभी ये इतना सारा इशू इन्होंने बना दिया है कि लाइक ये सरकार की योजना आई है और उसमें सैनिकों को सिर्फ 4 साल का जॉब है, ये है, वो है, तो मुझे नहीं समझ में आता कि क्यों हम लोग इतने, पहली बात तो लोगों के पीछे पड़े रहते हैं। यार इंडिया को अब ना इस चीज, इस मेंटेलिटी से बाहर निकलना होगा कि हमको जॉब सिक्योरिटी दीजिए, मिली हुई है ना पिछले 70 साल 80 साल से जॉब सिक्योरिटी मिली हुई है, तो हमने क्या ऐसा बहुत कुछ चेंज कर दिया अपने देश के अंदर? नहीं कर पाए ना। क्यों इसलिए नहीं कर पाए, क्योंकि हमारे देश में वही मेंटेलिटी थी कि अब भाई साहब आप एक सरकारी नौकरी ले लो, बस आपको लाइफ में कभी कोई काम ही नहीं करना है, आपको किसी चीज की जरूरत ही नहीं है। और कब तक हम लोगों को इसी चीज का रहेगा कि आपको क्या बोलते हैं जॉब करनी है, आपको अच्छा पढ़ना है, मतलब आपको टीचर भी बोले ना तो आपको ये इस तरीके से, मतलब मैं सबको तो नहीं बोलूंगा क्योंकि क्लास में 100 बच्चों में से 100 के 100 बच्चे ये नहीं कर सकते कि वो सभी स्टार्टअप खोल के बैठ जाएं, उनमें से 80 बच्चे ऐसे भी होंगे जो जॉब करेंगे, 20 बच्चे होंगे जो स्टार्टअप खोलेंगे जिसमें से 5 बच्चे सक्सेसफुली रन करेंगे, 15 बच्चे वापस जॉब की दुनिया में शामिल हो जाएंगे या दूसरे के स्टार्टअप में ज्वाइन कर जाएंगे। तो ये बहुत क्लियर रेशियो होता है और इसमें कोई ऐसा रूल नहीं है, सिग्मा रूल नहीं होगा कि क्लास में सबसे अच्छा टॉपर सबसे अच्छा स्टार्टअप चला लेगा, या क्लास का सबसे ये बोलूं फेलियर बच्चा सबसे अच्छा स्टार्टअप चला लेगा। इट डज नॉट मैटर, इट्स मैटर कि आप कितने रिस्क टेकिंग हो पहला, और दूसरा ये आप अपनी चीजों को कितनी तेजी से इंप्लीमेंट करते हो, कितनी तेजी से सीखते हो, कितनी तेजी से कन्वर्ट करते हो। ये चीजें आज के टाइम पे मायने करती हैं कि स्टार्टअप को चलाने में आप कितने शार्प माइंडेड हो। शार्प माइंडेड इस चीज में नहीं कि आपने तुरंत इक्वेशन सॉल्व कर दिया, आप तुरंत क्या बोलते हैं बहुत अच्छे मार्क्स ले आते हैं, ठीक है, आप उससे आपको हेल्प मिलेगा, आपको समझ में आएगा, बट जब आप प्रैक्टिकल वर्ल्ड में आते हो तब आपको समझ में आता है कि यार यहाँ पर पैसा कमाना कितना है, क्योंकि यहाँ नेक टू नेक कॉम्पिटिशन है। आप किसी भी चीज में चले जाओ, मतलब आप किसी भी एक स्टार्टअप को उठा के चेक कर लीजिएगा, उसकी जर्नी चेक कीजिएगा, उसकी हिस्ट्री फिजिक्स ज्योग्राफी चेक कीजिएगा, समझिएगा कि उसने क्या किया है क्या नहीं किया है, आपको वहां समझ में आ जाएगा कि वो ऐसे नहीं बड़ा बन रहा है, ऐसे नहीं समझ वो आगे बढ़ रहा है,
वो हर दिन कैलकुलेशन के साथ आगे बढ़ रहा है, वो हर दिन कैलकुलेशन के साथ। और इसमें एक एक चीज यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा हार्ड अपना बड़ा करना पड़ता है, स्ट्रांग करना पड़ता है कि आपके ऊपर हमेशा लाखों करोड़ों रुपए का एक तरीके से एक्सपेंसेस होगा, या ये बोलूं कर्जा होगा, डेप्ट होगा, या आपको रिपेमेंट करना होगा, या आपको इन्वेस्टर्स के लिए खेल खेलना होगा, या आपके कस्टमर्स ने आपको दे के रखा होगा। तो इतने पैसे को आप कैसे मैनेज करते हो, मैनेज करने के साथ साथ आप कैसे इनको हैंडल करने वाले हो, हैंडल करके इनको इंटू टेन करने वाले हो। मतलब जब कोई, हाँ कुछ लोगों को यहाँ मिथ होता होगा कि यार मान लो इन्वेस्टर से हमको 100 रुपए मिला, तो 100 रुपए में हमको उसको देना कितना है। मतलब इन्वेस्टर जब आएगा ना, तो सबसे पहले वो ये चीज देखेगा कि मुझे आप कब अपने स्टार्टअप से वापस बाहर भेजोगे, पहले ये बताओ। मतलब 2 साल में 3 साल में 5 साल में ठीक है, आपका क्या प्लान है। अब आप जितने नंबर ऑफ साल बढ़ाओगे उसको उल्टा 3x 5x या 10x चाहिए। मतलब इसका मतलब ये है कि 100 रुपए लगाया तो 300 रुपए चाहिए, 300 लगाया है तो मतलब सॉरी मान लो 5 साल के लिए लगाया 5x की बात करूं तो 500 चाहिए, 10x की बात करूं तो 1000 चाहिए। मतलब 100 रुपए लगा के 5 साल में हो सकता है वो आपसे 1000 रुपए का डिमांड करे। तो आपको अपना जो स्टार्टअप है उसका वैल्यूएशन, मतलब आप थोड़ा सा यहाँ सोच रहे होगे 100 रुपए लगाने वाले आदमी को हम 1000 रुपए देंगे, बट स्टार्टअप की दुनिया वैसे ही चलती है। ये बैंक का ब्याज नहीं है, मतलब ये बैंक का वाला सीन नहीं है कि 10.5% 11.5% 18% का आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देना है। तो आपने 100 रुपए लिया है तो आपको मान लो 10.5% 5 साल का आपने जोड़ा तो आपको करीबन मोटा मोटी कितना देना है, 110 रुपए 115 रुपए आपने वापस किया और आपका काम हो गया। नहीं, ये बैंक नहीं है, इसीलिए यहाँ पर पैसा भी सिर्फ आइडिएशन कंडीशन में मिल जाता है या आपको रिस्क टेकिंग कैश बर्न करने के लिए मिलता है। आपको यहाँ बैलेंस शीट्स का लड़ाई नहीं चल रही होती, यहाँ आपको मंथ एंड मंथ या वीक ऑन वीक एवरी 15 डेज और हर दिन वो लोग आपसे रिपोर्ट्स ले रहे होते हैं, आज कितने यूजर्स बढ़े, आज कितने आपने कन्वर्जन्स किया, आज का टिकट साइज क्या था, आज का फलाना क्या था, आज का ढिकाना क्या था। वो आपसे सारी चीजें डेली रेगुलर बेसिस पे, वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे आपसे आपके इन्वेस्टर्स पूछ रहे होंगे, आपके बीच में इंटरफेयर नहीं करेंगे। मतलब आपको ये नहीं बोलेंगे ये क्यों कर दिया, ऐसा क्यों कर दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए था, वो सारे कॉल्स आपके होते हैं। मगर आपको उसको 10x कैसे करना है वो इस चीज में आपके पीछे पड़े रहते हैं और उनको दिखता है नहीं कि अरे यार आपने डुबा दिया या आप डूबने वाले हो, तो वो पहले ही साइड हो जाते हैं, क्योंकि आपको उससे रिफंड नहीं करना होता है। मगर वो आपको साइड करके ऐसे हो जाते हैं कि नहीं यार हमने गलत उस पे एक तरीके से घोड़े पे पैसे लगा दिए और ये अब आगे नहीं कमा पाएगा, इसके उसका नहीं राय है। तो इन चीजों को आपको थोड़ा सा समझना पड़ता है। प्लस ये बोलूं कि आपको चीजों के साथ फोकस बहुत ज्यादा होना पड़ता है। मतलब जब आपके पास पैसे हो नहीं हो, एनीथिंग, दोनों तीनों चीजें हो, प्लस सेल्फ मोटिवेटेड होना पड़ता है। आपको दुनिया में कोई मोटिवेट करने नहीं आएगा, कोई नहीं बोलेगा आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, कोई नहीं बोलेगा आप बहुत आगे बढ़ रहे हो, कोई नहीं बोलेगा आपने कुछ अच्छा किया है। ठीक, सब आपको लैग पुलिंग करके कुछ चीजें बहुत अच्छे से बोल रहे होंगे, अरे यार आज नहीं कल डूबेगा, कल नहीं डूबेगा तो परसों डूबेगा, अरे इनने कुछ नहीं 2 नंबर का पैसा कमा रहे होंगे, या कुछ और बोलेंगे, या कुछ और बोलेंगे, या कुछ और बोलेंगे। ठीक, किसी को दुनिया में बिलीव नहीं होगा कि आप लाइफ में कुछ अच्छा कर जाओगे, किसी को बिलीव नहीं होगा कि आप आगे बढ़ जाओगे, किसी को बिलीव नहीं होगा कि आप कुछ बड़ा बना सकते हो, कुछ बड़ा कर सकते हो, कुछ बड़ा सपने देख सकते हो, कुछ बड़े को कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, ये सब करने के लिए आपको अपने अंदर जील पैदा करनी होगी। क्यों? क्योंकि आज इंडिया को ना जॉब लेने वालों की उतनी जरूरत नहीं है, क्योंकि सबको जॉब चाहिए, उस भीड़ में सारी दुनिया शामिल है, पूरा देश 100 करोड़ 70 करोड़ की जो जनसंख्या है यंगस्टर्स की है, सब उसी लाइन में लगे कि हमको जॉब दे दो, जॉब दे दो। बट जॉब क्रिएट करने वाले है ना वो बहुत लिमिटेड है, हार्डली अभी 3-4 करोड़ हुए हैं, उतने भी नहीं हुए। ठीक है, ऑफलाइन ऑनलाइन सभी मोड्स को मैं मिला लूं तो 3-4 करोड़ भी नहीं कायदे से पहुंचते। तो 3-4 करोड़ नहीं है, अगर वो 1-4 करोड़ लोग, 2-2 लोगों को भी जॉब देंगे तो 8 ही करोड़ लोग होता है, 60-70 करोड़ को देना है, तो कितने लोगों की जरूरत है। आप इतनी बात अगर आप छोटी सी समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हम कब तक इस मेंटेलिटी के साथ चलेंगे कि नहीं हमको सरकारी नौकरी मिल जाए, हमको नौकरी मिल जाए, हमको कैंपस प्लेसमेंट मिल जाए, हमको दुनिया जान की चीजें मिल जाए। मतलब आप में से कितने लोग कभी ऐसा क्यों नहीं सोचा कि हम फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में क्यों ना यार ये छोटा सा काम करके हम लोग कुछ पैसे अर्न करके देखते हैं। मतलब कई सारे मैं आपको ऐसा एग्जाम्पल दे दूं, इंक्लूडिंग मैं अपनी बात कर लूं, अशोक सर तो मेरे को जानते हैं, जब मैं कॉलेज में स्टूडेंट हुआ करता था वो मेरी फैकल्टी थे, एंड ही सॉ मी कि मतलब मैं अपने कॉलेज का हॉस्टल चला रहा हूं, मैं दुनिया जान के कौन कौन से काम नहीं कर रहा हूं, और उन कामों से अपनी फीस भरना, अपने खर्चे निकालना, अपनी चीजें करना, और इनसे क्या होता है आपको ना डे वन से एक रिस्क टेकिंग कैपेसिटी आती जाती है, डिसीजन बिल्डिंग कैपेसिटी आती जाती है, आपको समझ में आता है चीजों के साथ कैसे हमको टैकल करना है, कैसे हमको समझना है, कैसे हमको चीजों को चेंज करना है, तुरंत तुरंत लोगों को अपने फेवर में लेके आना है। मतलब मैं अपनी कई बार अपनी फैकल्टीज से उधार लेके सारा काम कर लेता था और दे हेल्प मी आउट,
मतलब मेरे साथ के कलीग्स दे गेव मी द मनी और हमने उनसे छोटे छोटे काम किए हैं, मतलब चाहे वो कुछ भी, एक फूड का स्टॉल हो, टी स्टॉल हो, हॉस्टल खोलना हो और दूसरे ऐसे काम करने हो, जरा जरा से बिजनेसेस हो, तो हम हर चीज करके देखते थे अपने कॉलेज लाइफ में। तो आपको कॉलेज लाइफ में एक सबसे अच्छा टाइम होता है, सबसे अच्छा टाइम जब आप सबसे ज्यादा लर्न कर सकते हो, सबसे ज्यादा चीजें कर सकते हो, मतलब आप उसको प्लीज, मोस्ट ऑफ लोग जहाँ उसको वेस्ट कर देते हैं, डोंट वेस्ट विद द एक्स, मतलब विद द कलीग्स एंड वो गॉसिप्स में मत बर्बाद करिए, बैठ के बातों में मत बर्बाद करिए, जस्ट गो आउट। मतलब कुछ नहीं कर सकते ना तो किसी स्टार्टअप को ज्वाइन कर लीजिए, किसी छोटे ऐसे वेंचर को ज्वाइन कर लीजिए जहाँ आप दिन में 2-4 घंटे काम कर सकते हो, 2-4 घंटे में ये चीज हो जाए कि आपको ना चीजें समझ में आए, आपको चीजें समझ में आए इन द सेंस कि आपको ये समझ में आए कि यार ये कैसे वर्क करता है। मतलब आपको मान लीजिए अगर कल को टी स्टॉल खोलना है तो आप किसी चाय वाले स्टार्टअप पे ज्वाइन करिए, आप वहां वेटर का जॉब करके देखिए, मतलब कुछ ऐसा छोटा नहीं होता। आई वॉज डिड एवरीथिंग, मतलब जो जो आप सोच सकते हो ना, हर छोटे से छोटा जॉब मैंने करके देखा अपनी लाइफ में और मेरे को इतना समझ में आया कि एक्सपीरियंस लेने के लिए कुछ छोटा बड़ा नहीं होता। और जो ये काम कर रहे हैं ना वो भी नहीं होते, मतलब जो जहां जैसा काम कर रहा है, एक झाड़ू लगाने वाला भी ना अपने आप में बड़ा आदमी है। क्यों बड़ा आदमी है? क्योंकि वो अपना काम, अपनी ड्यूटी अपने कायदे से कर रहा है और सही करके जा रहा है, ठीक है, और वो उसका पैसा कमा रहा है। मतलब ऐसा नहीं है कि अब वो फ्री में करके जा रहा है या वो किसी पे एहसान कर रहा है, उसको उसका पैसा मिल रहा है तो वो अपना काम अच्छे से कर रहा है, ठीक है। फॉरेन में कल्चर है, मतलब आप मैकडॉनल्ड पे बर्गर बेचोगे तो यू आर डूइंग अ ग्रेट जॉब, कुछ ऐसा इशू नहीं है, किसी को ऐसे शर्म फील नहीं होने वाली, यहाँ थोड़ा सा हो सकता है, ठीक है, तो इन चीजों का कुछ वो नहीं रहता। और अगर ये कुछ समझ में नहीं आ रहा आपके, मान लीजिए फैमिली में, फ्रेंड में, घर में किसी का शॉप है, आप उस शॉप पे बैठना शुरू कर दीजिए, उस शॉप पे बैठ के, मगर याद रखना आप सिर्फ बैठे मत रहिए, आप उसको कैसे 10x कर सकते हो, आप उसको 10 गुना कैसे अपने पास ग्राहक की भीड़ ला सकते हो। बहुत सारे तरीके आज के जमाने में ये सब करने के, और बहुत सस्ते सस्ते तरीके हैं, बहुत आसान आसान तरीके, आपको कुछ नहीं, 2-5 हजार रुपए जितने आप ऐसे ही खर्च कर देते हो ना, उतने रुपए में आप कई सारे कस्टमर अपने यहाँ बुला सकते हो और उनको आप कैटर कर सकते हो। जब आप ऐसे चीजों को बढ़ाओगे ना, क्रिएटिव चीजें करते देखोगे ना, तो देखना धीरे धीरे लोग आपके साथ जुड़ जाएंगे। मतलब मान लीजिए आपने किसी अपने फादर की दुकान पे ये काम करके देखा और उनने देखा कि यार मेरा बेटा जब से बैठने लगा है, पहले रोज के मान लो 5,000 रुपए आते थे, आज रोज के 8,000 रुपए आते हैं या 6,000 रुपए आते हैं, बोले करता क्या है, तो वो उनको वहां फिर आपके ऊपर बिलीव आना शुरू हो जाएगा। आप आगे लाइफ में ना कभी भी कितना भी बड़ा काम करोगे, मतलब आज इट्स लाइक मैं कई बार फेल हो जाता हूँ, कई बार हम लोग गड़बड़ कर देते हैं, कई सारी दिक्कतें कर देते हैं, तो इट्स लाइक धीरे से पापा ऐसे साइड में आके क्या क्या क्यों इतना टेंशन लेने का, बोले कर लेगा, कुछ दिक्कत है तो मैं बैठा हूँ, टेंशन मत ले, तू तो कर, ठीक है। और इतना बोल देना काफी होता है, वो भले ही कुछ ना ही दें, उनसे चाहिए भी नहीं, मगर ऐसा हो जाता है कि उनने बोल दिया ना तो अब ठीक है, आप कितने भी 1,000 करोड़ की प्रॉब्लम आ जाए, आप कितने भी करोड़ों लाखों का दिक्कत आ जाए, अपन सब सॉल्व करेंगे, अपन सब कुछ करेंगे, अपन सारी चीजों का हैंडल करेंगे और इन रेवेन्यूज को, इन यूजर्स को, सबको आगे बढ़ाते चलेंगे। तो दैट इज द थिंग कि हाउ वी थिंक, हाउ वी डू, हाउ वी एक्चुअली टैकल द थिंग्स। तो आपको ऐसे छोटे छोटे चीजों के साथ निकल के बाहर आना पड़ेगा, ये अपने दिमाग से मेंटेलिटी निकालनी पड़ेगी कि आपको सिर्फ जॉब्स के पीछे रहना है, आपको सिर्फ इन चीजों के पीछे रहना है, इन चीजों से निकलिए। आपको इवन जॉब भी करनी है ना आगे, तो आपको ये समझना पड़ेगा कि ठीक है जॉब करनी है तो हम अभी से क्यों ना एक्सपीरियंस लें, ठीक है, अभी से क्यों ना हम चीजों को समझे, आगे जॉब्स में हमें कौन कौन से स्किल्स लगने वाली है वो हमको पहले से क्यों ना आती हो। फिर आप लोग कहते हैं हमको ज्यादा पैकेज नहीं मिलता, हमको जल्दी अप्रेजल नहीं मिल रहा है, हमको जल्दी ये बोले कि हमारी चीजें नहीं बढ़ाई जा रही है या हमको एक्सपोजर करने को नहीं मिल रहा है, वो क्यों नहीं मिल रहा है, क्योंकि जो आपसे आगे बैठे हुए हैं ना उनका डेटा बहुत अच्छा है, वो बहुत क्विक है, वो बहुत फास्ट लर्नर है, वो बहुत तेजी से कन्वर्ट करने वाले लोग हैं, वो बहुत सारी चीजों को बहुत इजीली करने वाले लोग हैं, जहां आप उन चीजों को उस तरीके से सोच ही नहीं पा रहे हो, आप देख ही नहीं पा रहे हो, आप चीजों को उस तरीके से इमेजिन नहीं कर पा रहे हो, आप चीजों के बीच में फंसे हुए हो। तो चीजों को फंस के नहीं देखना है आपको, वो रिंग से बाहर निकल के ऊपर से चीजों को देखना है कि यार ये कैसे चल रहा है, ठीक है। और जब आप उसको देखोगे ना बहुत गौर से, तो आपको समझ में आएगा कि यार ठीक है मैं इसको इतनी आसानी से और कर सकता हूँ। जैसे दो लोग चेस खेल रहे होते हैं, उन दो लोगों को कई बार चीजें नहीं समझ में आती हैं कि यार ये वाली चाल चल देंगे तो अगली चाल में तो गेम खत्म, चेक एंड मेट, बट वो बाहर जो खड़े दो और दूसरे लोग है ना, जो दोनों तरफ से देख रहे हैं, उनको समझ में आती है अरे यार ये नहीं, ये चाल चल देता तो ये तुरंत हो जाता। तो वो ऐसे बाहर से खड़े होकर जब तक आप अपने गेम को नहीं देखोगे तो आपको नहीं समझ में आएगा। आपको ऐसे बाहर बैठ के जब तक आप अपनी लाइफ को नहीं देखोगे, अपने करंट सिनेरियोस को नहीं देखोगे, आप ये नहीं चेक करोगे कि आप कैसे अभी आपकी चेकलिस्ट चल रही है, कि आपकी चेकलिस्ट वही नहीं अटकी हुई है कि हम डेली दोस्तों से मिलकर खत्म हो जाता है, डेली वही रोज की इधर उधर अड़ोसी पड़ोसियों में टाइम वेस्ट जाता है, हम अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं देते हैं, हम सिर्फ
वो ये एग्जाम के एक दिन पहले शिवानी उठा के पढ़ना, या आप तो पता नहीं क्या चलता है नहीं मालूम, सिर्फ उसको पढ़ना है, एग्जाम देना है, पास हो जाना है और निकल जाना है। तो आगे जब तक हम इन्हीं चीजों में अपने आप को सोच के रहेंगे ना कि अरे यार डिग्री हो गई बहुत है, हमको तो करना ही क्या है, पापा का संभाल लेंगे, ये कर लेंगे, ऐसा कर लेंगे, अपना तो हो जाएगा, तब तक कुछ बड़ा नहीं होने वाला। तब तक ठीक है, आपकी दाल रोटी चलेगी, आप एक एवरेज लाइफ जियोगे, एवरेज लाइफ के साथ आप चलते रहोगे, जॉब मिल सकता है या हो सकता है छोटा मोटा बिजनेस कर लो और उसके साथ आप ऐसे लाइफ टाइम निकल जाएगा। मगर अगर आपको कुछ बड़ा करना है तो बड़ा इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ेगा, बड़ा इन्वेस्टमेंट ऑफ योर सेल्फ, ऑफ योर टाइम, ऑफ योर स्किल्स। आपको बहुत सारा पढ़ना पड़ेगा, बहुत सारा समझना पड़ेगा। मैं सिर्फ पैसे की बात नहीं कर रहा, पैसा बहुत बाद में आता है, ऐसा एक लास्ट स्टेप है, उससे पहले इतने सारे स्टेप हैं जिसमें आपका इनपुट लगना है, जिसमें आपका माइंडसेट लगना है, जिसमें आपकी चीजें लगनी है और आपको समझना है। अब मैं मेरे को लगता है कि काफी सारा मैंने आपको बताया, मुझे थोड़ा सा क्वेश्चन एंड आंसर्स में आऊंगा जहां मैं समझना चाहूंगा कि आप लोगों को कोई डाउट्स हैं, कोई चीजें हैं, आप मुझसे बिंदास होकर पूछ सकते हैं, आप आराम से पूछिए, मैं आपको उनके आंसर्स करूंगा कि कैसे एक स्टार्टअप के साथ क्या क्या हो सकता है, कैसे कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, किसी को कोई क्वेश्चंस हो तो आप पूछ सकते हैं, मतलब अपना माइक ऑन करिए और आराम से पूछे। शायद किसी के पास सवाल नहीं है, किसी को बिजनेस नहीं करना क्या पूरी लिस्ट में से? तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि ये हम कैसे डिसाइड करेंगे कि हमारा जो आईडिया, वॉइस नहीं आ रहा है, माइक आपका शायद दूर है या मुझे ही नहीं सुनाई दे रहा, बाकियों को सुनाई दिया क्या? सर विजय सर आ रहा है आवाज आपके पास? अगर कोई रिपीट कर सके तो। सर मेरे पास आपकी आवाज आ रही है, सर आपकी आवाज आ रही है मेरे पास जी। सर मुझे वॉइस नहीं आ रही, मुझे ही नहीं आ रही है या बाकियों को भी नहीं आ रही है? हेलो कुछ मेरे में इशू है क्या? दोबारा से ज्वाइन। जी जी सर, सर आवाज आ रही है। सर सर प्लीज आप क्वेश्चन पूछ रहे थे। उसके पास पता नहीं अभी आवाज आ रही कि नहीं आ रही। जी अभी पूछ सकते हैं। सर आवाज आ रही क्या आपके पास? हाँ अभी आ रही है, अभी आ रही है, बताइए। जी गुड आफ्टरनून सर। सर मैं ये जानना चाहता था कि ये कैसे हमें पता चलेगा कि हमारा ये आइडिया है बिजनेस में कन्वर्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता है, कितनी बार उसको हमें एक्सपेरिमेंटल वे में लेके जाना पड़ेगा? देखिए मैं आज भी उसको एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। जब आप अलग अलग डोमेन पे जाते हैं, मतलब आप अलग अलग शहरों में जाते हैं, अलग अलग कैटेगरी आप कर रहे होते हैं, तो कई बार आपका पुराने वाला मॉडल नहीं रन कर पाता है, कई बार दूसरी आपको प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इसका हमेशा एक ही सॉल्यूशन है, एक छोटा MVP प्रोडक्ट बनाइए, कम खर्चे का प्रोडक्ट बनाइए, कम खर्चे से आप चीजों को शुरू करिए और उसको ट्रायल करिए। थोड़ा सा ऑनलाइन डाल के ट्रायल कर लीजिए, थोड़ा इधर उधर डाल के ट्रायल कर लीजिए, फैमिली फ्रेंड से ट्रायल करके देखिए, आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में वो बिजनेस को यूज करके देखिए। इससे मत शर्माइए कि लोग मजाक बनाएंगे या क्या करेंगे, आपको एक दो बार ये करेंगे, तीन बार करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अच्छा लोग आपको इसके पैसे दे रहे हैं। अगर दे रहे हैं तो दैट मीन्स आप उसको कर सकते हैं, या उसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं तो आप उसको कर सकते हैं। बट याद रखिएगा, रेगुलर टाइप की चीजें जब तक आप करेंगे और बिना टेक्नोलॉजी के करेंगे, तब तक वो एक रेगुलर बिजनेस कहलाएगा, तो वो स्टार्टअप नहीं बन पाएगा, वो बड़ा नहीं हो पाएगा। मतलब जैसे अगर आप मान लीजिए पेंट का शॉप खोलने की बात करते हैं, तो पेंट का शॉप ऑलरेडी बहुत कॉमन बिजनेस है। अब मगर आप ऐसा कुछ करते हैं कि पेंट की सारी शॉप्स को मैं अपने प्लेटफॉर्म पे ले आता हूँ, कस्टमर्स यहाँ से ऑर्डर करेगा और जो शॉपकीपर के पास या तो खुद पिकअप कर लेगा या शॉपकीपर डिलीवर कर देगा, तो वो एक टेक्नोलॉजी बेस्ड बिजनेस हो गया, वो आप बड़ा कर सकते हो, उसमें आपको प्रॉब्लम नहीं जाएगा। मगर आप खुद शॉप खोल के खुद चलाओगे तो वहां आप लिमिटेड हो जाओगे और वहां आप उसको बड़ा नहीं कर पाओगे। तो ये चीजें आपको खुद से समझनी पड़ेगी। ठीक है, थैंक यू सो मच सर। जी वेलकम। और किसी का कोई सवाल? अच्छा इनमें से किसी को बिजनेस करना है, मतलब आउट ऑफ मैं लोग चोरे बोल रहा था सर जी। हेलो
जी बोलिए। हाँ सर, मैं ये कह रहा था, जैसे अपन अभी ये प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहे थे, तो जैसे इसमें प्रोडक्ट का अपन को जैसे मार्केटिंग करना है अपना, तो उसमें मतलब कैसे अपन सामने वाले को इम्प्रेस कर सकते हैं? जैसे आपका क्या प्रोडक्ट है मुझे थोड़ा सा ये बताएं, तो फिर मैं उस हिसाब से आपको समझाऊं। जैसे अपने एक छोटा प्रोडक्ट बनाए, मतलब कौन सा, मतलब कुछ भी एक एग्जांपल दें तो मैं उसके हिसाब से आपको कैटेगरी के हिसाब से समझाऊं। अपने को 100 प्लेट से एक एलईडी लाइट का जो अपन ने कन्वर्शन किया, मतलब 5 कलर वाला, उसको अपने को मान लो छोटे राय देते, तो पर सामने वाले को कैसे कर सकते हैं? देखिए बहुत सिंपल, ये अब मैं आपको बताता हूँ। ये ना, ये ऐसा प्रोडक्ट हो गया जो प्रोडक्ट मल्टी डायमेंशन जा सकता है, बट आप इस प्रोडक्ट के बिहाफ पे अपना स्टार्टअप नहीं शुरू कर सकते। इन द सेंस कि आप इसको पूरा एक वेबसाइट बना के, ऐप बना के नहीं वो कर सकते। तो आप पहले क्या करेंगे, सबसे पहले आप इसको मल्टी प्लेटफॉर्म के थ्रू जाएंगे, मतलब आप फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजोन हो गया, आपका क्या बोलते हैं मीशो हो गया, और दूसरा जैसे इंडिया मार्ट हो गया, जस्ट डायल हो गया। तो आपको होलसेल में बेचने के लिए इंडिया मार्ट, जस्ट डायल पे आप उनके छोटे छोटे वीडियोस बना के डालेंगे, इनको शूट करके डालेंगे, ठीक है, और इन सारी चीजों पे आप लिस्टिंग करेंगे, आपके पास ऑर्डर आएगा, आप डिस्पैच करेंगे, डिलीवर होगा, तब आपको समझ में आएगा कि आपको इनको कैसे वो करना है। इनको मार्केटिंग करने के लिए आपको फेसबुक, गूगल, इंस्टाग्राम, इन सारी यूट्यूब, इनके एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आपको ऐड लगाना पड़ेगा। किस शहरों में आपको बेचना है उस शहरों में आपको ऐड लगाना पड़ेगा, किस डिवाइस पे आपको बेचना है वो डिवाइस के थ्रू आपको ऐड लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो आप अगर खुद से कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात, वरना आपको हमारे जैसे कोई 1,000-2,000 रुपए पर मंथ का एक पैकेज आपको लेना पड़ेगा, और हमारे जैसे लोगों को हायर करना पड़ेगा कि 2,000 रुपए में भाई मेरे को कितना आप कन्वर्जन दे सकते हो, 10-20-30 क्लाइंट दे सकते हो क्या? तो वहां आपको मजा आएगा जब छोटा छोटा आप खेलना शुरू करोगे ना, आपके कुछ ऑर्डर इमीडिएटली जाने लगेंगे, तो आपको खुद बड़ा करने में मजा आएगा कि ठीक है अब इसको बड़ा करते हैं। कि मान लो जो आपको पहले 3 महीने में 30 क्लाइंट मिले, तो आपने कहा कि हाँ यार ये अच्छा कन्वर्जन जा रहा है, तो आप इसको 30 से 300 कैसे करें, ठीक है, तो अब इसको और बड़ा किया जाए, तो वहां फिर आप खुद ब खुद उसको एक्सपेंड करना शुरू कर दोगे। जी सर, ओके सर, थैंक यू, वेलकम। और किसी हमारे मित्र के पास कोई सवाल? गुड आफ्टरनून सर। जी गुड आफ्टरनून। हेलो जी सर, मेरा नाम आरुष है जी। और मैं आरपीजी, मतलब अभी तो मैं माइनर इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ सर स्टॉक्स वगैरह में, तो जब पेनी अमाउंट्स होते हैं, जो पेनी स्टॉक्स होते हैं उनमें लगाता हूँ, ताकि थोड़ा बहुत उस माइनर में रुपये इन्वेस्टमेंट करने बाद थोड़े बहुत अर्निंग हो पाती है। तो उससे जो कुछ मेरा अर्निंग हो रहा था, तो उसके थ्रू में क्या एक आरपीजी का मैंने मतलब फोन किया था, उसका एक प्लांट चालू करने के लिए। आरपीजी रिसाइकल पॉलिश ग्रेनाइट होती है सर, ये अपने मतलब पॉलीमर्स वगैरह में यूज किए जाते हैं जी सर। तो मतलब वो जैसे कि हम अपना लोन आइडिया, मतलब अपना बिजनेस आइडिया दिखा करके लोन अमाउंट जैसे हमें निकालना होता है सर, हम सामने वाली कैसे वो करेंगे? क्या आप इसका मैन्युफैक्चरिंग करोगे या सिर्फ ट्रेडिंग करोगे? नहीं सर, इसकी एक मशीन होती है रीमा, उसको बैठा करके मतलब आरपीजी को उससे आप मैन्युफैक्चरिंग करोगे, कन्वर्ट करोगे, राइट? मैन्युफैक्चरिंग करके, जी, ठीक है, बहुत इजीली है। आपको करीबन 50 लाख तक का लोन मिल सकता है अगर आप एमपी से हो, एमपी के ही हो मेरे ख्याल से, डोमिसाइल आप यहीं के होगे, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, आपका जिला उद्योग केंद्र होगा, आप उनके पास जाओगे, उनसे स्कीम पूछ लोगे, वो आपको स्कीम बता देंगे। एक सिंपल बेसिक सा स्कीम है मैन्युफैक्चरर्स के लिए, उद्यम क्रांति अभी आजकल उसका नाम चल रहा है, पहले ये कुछ और ही था, अभी उद्यम क्रांति के नाम से। तो 50 लाख तक का स्कीम है, आपको ये अपने एक बैंक से बात करना पड़ेगा, जिस भी बैंक में आपका फैमिली फ्रेंड्स का खाता हो, या कोई नई ब्रांच आपको पकड़नी पड़ेगी 12 गवर्नमेंट बैंकों में से, जैसे SBI हो गया, यूनियन हो गया, BOI हो गया, इन बैंकों के पास मैनेजर्स के पास आप जाओगे, अपना पहले उनको प्रोजेक्ट बताओगे कि इतना इतना लगेगा, और इसमें आपको प्लान बनाना पड़ेगा कि आपका प्रोजेक्ट रिपोर्ट, मान लीजिए 50 लाख का आप बना रहे हो, तो 50 लाख में आपने का 15% आपको अपना खुद का लगाना पड़ेगा, बाकी 85% बैंक से आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना है कि कितने का मशीनरी होगा, कितना रनिंग कॉस्ट होगा, जगह वो किराए की है, खुद की है, कहाँ पर आप लगाओगे, शेड बिल्डअप होगा या आपका ऑलरेडी उस किराए से ले रहे हो तो इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा हुआ है, फिर आप इसको बेचोगे कहाँ कहाँ, कहाँ कहाँ आप इसको सेल कर सकते हो, कस्टमर्स कौन होंगे, किस टाइप के लोग इसको खरीदेंगे, तो ऐसे कुछ सवालों के जवाब आपको बताने पड़ेंगे।
प्लस बैंक मैनेजर आपसे पूछेंगे कि ठीक है आपने हम आपको लोन दे देंगे तो आपको इसका मैन पावर कहाँ से आएगा, रॉ मटेरियल कहाँ से आएगा, फिर उसका क्या कॉस्ट बैठेगा, कितने में आप बेचोगे, आपका ये भी आपसे पूछेगा कि इसमें मार्जिन कितने का है, आपको घर में 100 रुपए का बनेगा, आप इसको होलसेल में 110 का बेचोगे तो 10 रुपए आपको बचेगा, तो मंथ का प्रोडक्शन कितना होगा, ऐसे करके लगभग सारी चीजों का आपको एक ब्रीफ लेना पड़ेगा, चीजें आपको करनी पड़ेंगी और उसके बाद ही आपका इजीली स्टार्ट हो जाएगा, कुछ ऐसा इश्यू नहीं होता है। और ये ऐसे चीजें हैं जिनमें बैंक्स बहुत इजीली सपोर्ट करता है, तो आपको बस उनको समझाना है, काम करना है। और बहुत सारे मैनेजर्स देते हैं, हमने भी इनिशियल स्टेज पे ऐसे ही काम करना शुरू किया था। जैसे क्या मोटा मोटी मैंने डिटेल्स निकाला और क्या उसके बेस पे मेरी जो कंपनी है जहां मैं मशीन ऑपरेटर हूं, तो आपका वॉइस म्यूट हुआ है, मुझे नहीं सुनाई दे रहा है कि बाकियों को भी नहीं आ रहा है, शायद म्यूट हो गया है बेटा, एक बार देखो आ रहा है। मैं वो पॉली फिल्म है तो उसमें ही पॉली इंडस्ट्री में अभी हूँ मैं, उसी जो मतलब मेरे को रीमा का आया कि मतलब यहाँ पे हमेशा जो है आरपीजी के स्टॉक्स वगैरह की इनको नीड होती है, और ऐसे पॉली इंडस्ट्री हमारे ऑल ओवर इंडिया में बहुत सारे है, एमपी में भी ऑल ओवर बहुत सारे, और जिंदल हमारी एशिया की टॉप टॉप कंपनी में से एक है जो आरपीजी को कंडक्ट करती दूसरी कंपनियों से, तो क्यों ना मतलब हम उसको खुद से मतलब बना करके उसको सेल करें, तो इसका मैंने मोटा मोटा डिटेल्स निकाला। क्या ये 50 लाख से अंडर में लग जाएगा? हाँ आराम से सर लग जाए, बस वो वेयरहाउस वगैरह ये सब जो रहेंगे उनका अलग से अमाउंट हमें पे करना पड़ेगा। हाँ तो वो एक बार देख के तुम कर सकते हो, मतलब मैक्सिमम 50 लाख तक देंगे ये अभी, और वो भी पहली बार में नहीं देते हैं, कोलैटरल मांगते हैं, तो इट्स लाइक 30-40 के बीच का आप बना लोगे तो बहुत इजीली मिल जाएगा, बहुत आसानी से मिल जाता है, उतना इशू नहीं जाता, आपको बस समझाना होता है आप कैसे करोगे, क्या करोगे, क्यों करोगे, कब करोगे, आपको बस वो कुछ सवालों के जवाब देने, प्रोजेक्ट रिपोर्ट प्रॉपर बनानी और सही बैंक मैनेजर से मिलना है, डीआईसी मोस्टली आपका अप्रूव कर देता है, डीआईसी में उतना इशू नहीं जाता है। तो सर आपने क्या नाम बताया, तो मतलब अपना प्लान को उनको शेयर करने के लिए, मतलब उद्यम क्रांति योजना है, उद्यम क्रांति योजना है, और अगर आपको थोड़ा और इजीली है तो ऐसे कंसल्टेंट भी होते हैं जो आपको पूरा प्रोजेक्ट रिपोर्ट से लेके सारे काम आपके करवा के देते हैं। हाँ मतलब ये डॉक्यूमेंटेशन वाला सारा प्रोसेस वो आपको बता देते हैं, हार्डली 1000-5000 रुपए चार्ज करते हैं और वो आपको सारी हेल्प आउट भी कर देते हैं, आपको ऐसा कुछ भी हो तो हम मुझे एक बार रीच आउट कर लेना, सभी जगह हम लोग अवेलेबल है, मैं आपको ऐसे सारे कंसल्टेंट के वो दे देंगे, क्योंकि हम लोग भी इन्हीं को ज्यादातर प्रेफर करते हैं, काम हमारे लिए इजी हो जाता है कि अपन को खुद नहीं परेशान होना, आप उनको दिया वो आपका सारा काम करवा के देते हैं, इट्स लाइक दैट। ठीक है सर, थैंक यू सर, इसी बात में थोड़ा जानकारी। थैंक यू सो मच सर, I think the session is very impactful and informative for all our students, faculty members and participants. It's really a pleasure to have you here, sir. Now I request Professor Vijaykant Pandey, sir. He is president of IICA. I request you, sir, to say a few words and give a vote of thanks for our session. Please, sir. Thank you, madam. A very good afternoon to all of you. On behalf of an organization, all students and staffs, I'm glad to be standing here to express my vote of thanks for Impact Lecture Series 2022-23 IIC 4.0 Session 1 Phase 2 sponsored by Ministry of Education and AICTE. A special thanks to our chief guest and eminent speaker, Mr. Ankit Yadav sir, CEO, My Earth Enterprises Bhopal, for accepting our invitation for being here with us. I thank to Ministry of Education, Innovation Cell, Government of India, and AICTE for sponsoring us for this Impact Lecture Series 4.0, Session 1, Phase 2. I also thank to respected CEO sir, respected VC sir, Dean Engineering, and Prince Berry Bhopal. And I also thanks to Amrita ma'am to provide help for organizing this lecture series. Thank you. Thank you, sir. I just want to inform all the participants
that the feedback form link has been shared on the chat group chat box. So please kindly fill the form so that we can provide e-certificate as soon as possible to all of you. I also want to inform that our second lecture has been scheduled at 2 p.m., which will be delivered by Dr. Rajiv Gupta, sir. He is Vice Chancellor of RTU, that is Rajasthan Technical University, Kota. The time will be from 2 p.m. So I request all the participants to rejoin again at 2 p.m. Thank you. Thank you. Most welcome.